Go. बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट आसूची कालबैशाखी 6 जिले में प्रबल छेचिब तेज पाणीपाग को नहीं पुणी बड़ खबर पुणी मिल आश्वस्ति एने भुवनेश्वर स्थित आंचलिक पाणीपाग विभाग केन्द्र पक्षर अनुमान तेज जाना संपूर्ण अपडेट कौन रही पाणीपाग को नहीं ता पूर्व वीडियो को लाइक करूँ जदि पार्टी आपंकर सांग साथी मान भिडटी को सेयार करनी जदि फ्रेंड्स आपण मैंने आमर ये चैनल नुआ ही वीडियो देखुं पूर्व केवे भी सब्सक्राइब करना तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब करने सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखता तेज एप्रिल 2 ରୁ 4 तारिख विभिन्न जिले में कालबैशाखी संभावना रही एप्रिल प्रथम सप्ताह में बंगोपसागर अवपात सृष्टि होवार संभावना रही दक्षिण चीन सागर एक सिस्टम अवशिष्टांश 3 किंवा 4 एप्रिल बेलू बंगोपसागर घूर्णिबलय किंवा लघुचापर रूप नहीं पारे राज्य में ग्रीष्म प्रभाव सहित गुळुगुळी जनजीवन को अस्तव्यस्त करुछे तेज गतकाली संबलपुर में दिनर तापमात्रा सर्वाधिक 42 डिग्री सेल्सियस रेकर्ड होता सेहीपरि हीराकुद में पारद 41.7 डिग्री छुईता बेले झारसुगुड़ा में 41.6 राउरकेला में 39.5 भुवनेश्वर में 38.6 केन्दुझर में 38 चांदवाली में 38 और बालेश्वर में 37.2 डिग्री रही तेज आसंता 2 दिन तापमात्रा आहरी 2 ରୁ 3 डिग्री वृद्धि पाइब एवं आज और आसंता काली हिट वेव नहीं आंचलिक पाणीपाग केन्द्र पक्षर येलो वार्निंग जारी कर तेज रविवार संबलपुर झारसुगुड़ा सोनपुर बौद्ध बलांगीर कलाहांडी अनुगुल और ढेंकानाल जिला को सतर्क कर 31 तारिख सोमवार बालेश्वर भद्रक जाजपुर केन्द्रापड़ा कटक जगतसिंहपुर पुरी खोर्धा नयगढ़ गंजाम और गजपति आदि जिला को प्रबल खरा और गुळुगुळी नहीं येलो वार्निंग रही एप्रिल 2 ରୁ 4 तारिख विभिन्न जिले में भयंकर कालबैशाखी संभावना रही तापमात्रा 2 ରୁ 3 डिग्री ह्रास पाइपे तेज कोरापुट मालकानगिरी रायगड़ा सुंदरगढ़ झारसुगुड़ा बरगढ़ किसी स्थान में वर्षा होगा रही बेले अन्य जिला गुड़िक पाग मुख्यतः शुखला रही सूचना देछि पाणीपाग विभाग।